हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल मल्टी रोज लाइफ। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि कैसे पाया जाए सिर्फ 10 मिनट में कफ और खांसी से छुटकारा। आपसे ये भी निवेदन है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें, जो कि पूर्णतः फ्री है। सब्सक्राइब के बाद सब्सक्राइब के साथ वाले ऑप्शन बेल को भी प्रेस करें ताकि ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियों की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुँच सके। तो साथियों, आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कफ यानी बलगम और खांसी से छुटकारा पाने के लिए बहुत ही आसान आयुर्वेदिक इलाज। दोस्तों, अगर आपके गले और छाती में कुछ कफ जमा हुआ है, आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि कुछ जमा हुआ है, सांस तकलीफ या साथ ही जुकाम हो रहा हो, खांसी हो, तो ये सब बलगम जुकाम खांसी के लक्षण हैं। और साथियों, जैसा कि अब मौसम बदल रहा है और सर्दियों में कफ जुकाम और खांसी की समस्या ज़्यादा होती है। ऐसे में हम कई बार बिना सोचे समझे ही डॉक्टर से दवा ले लेते हैं, जिसमें हमें प्रॉब्लम कम होने की जगह और बढ़ जाती है। तो साथियों, यहाँ हम आपको ऐसे कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे जिसके द्वारा आप कफ से छुटकारा पा सकेंगे। और दोस्तों, इस बार इस वीडियो में हम आपको योग के द्वारा इसका इलाज बताएंगे। इसके लिए आपको अपने बाएं हाथ का अंगूठा सीधा खड़ा करें, दाएं हाथ से बाएं हाथ की उंगली में आपस में फंसाते हुए दोनों पंजों को ऐसे जोड़ें कि दायां अंगूठा बाएं हाथ के अंगूठे को कवर कर ले। तो दोस्तों, इस तरह से जो मुद्रा बनेगी उसे अंगुष्ठ मुद्रा कहते हैं। अंगूठे में अग्नि तत्व होते हैं, इसीलिए इस मुद्रा के अभ्यास से शरीर में गर्मी बढ़ने लगती है, शरीर में जमा कफ खत्म हो जाता है। सर्दी, जुकाम, खांसी आदि रोगों में ये बहुत ही लाभकारी होता है। यदि सर्दी के कारण कफ आ जाए और शरीर में ठंड से कपकपाहट रहने लगे तो इस मुद्रा का प्रयोग बेहद लाभकारी होता है। दोस्तों, सिर्फ रोज 10 मिनट इस मुद्रा को करने से यदि कफ अधिक भी हो तो भी राहत मिल जाती है। इस मुद्रा को रोज सुबह सूर्योदय के समय करें। 3-4 बार इस मुद्रा को करने से आपकी कफ की समस्या दूर हो जाएगी। और दोस्तों, इसके साथ ही हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे भी बताते हैं जिनसे आपकी कफ की समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों, सबसे सिंपल फॉर्मूला, 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर गरारे करने से आपको अच्छा महसूस होगा, जमा हुआ कफ खुद ही बाहर निकल आएगा और यदि गले में दर्द हो तो वो भी दूर हो जाएगा। इसके अलावा आप चाय में भी नमक मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं, इससे भी बलगम की समस्या से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, 4-5 काली मिर्च को हल्की आंच पर भूनें और फिर उनका एक पाउडर बना लें। अब इस पाउडर में आधा चम्मच शहद मिलाएं और फिर सुबह उठने के बाद खाली पेट इसका सेवन करें। इससे सर्दी से होने वाला जुकाम और बलगम की समस्या दूर होती है। दोस्तों, अदरक एक प्राकृतिक जीवाणुरोधी है। दोस्तों, अदरक में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं, जिसकी वजह से इससे सर्दियों में कोल्ड एंड कफ से राहत मिलती है। अदरक ऐसे गुणों के लिए भी जाना जाता है जो बलगम को तोड़ता है और साथ ही कई बीमारियों से भी दूर रखता है। इसलिए सर्दी, जुकाम या कफ होने पर किसी भी रूप में आप अदरक का सेवन करें। अदरक को आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, अदरक की चाय बना के पी सकते हैं, या अदरक को पानी में डालकर उसे उबालकर उस पानी का भी सेवन कर सकते हैं। सर्दी, जुकाम और कफ की समस्या होने पर आप गर्म चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, गर्म पानी का सेवन करें, गरम सूप आदि का सेवन करें। ये भी कोल्ड एंड कफ की समस्या में काफ़ी लाभकारी होते हैं। तो दोस्तों, ये हमने आपको बताया सर्दी, खांसी और बलगम की समस्या को दूर करने के आसान और घरेलू उपाय। हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। ऐसी ही जानकारियाँ हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे। बाय, टेक केयर, बी हैप्पी, धन्यवाद।